व्हाट्सअप गाइज, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो ऑफ PRHD। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम अनपैक करने वाले हैं ये टी शर्ट जो मैंने बेवकूफ़.com से परचेज किया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की पैकिंग में ये हमें प्रोवाइड हुआ है। तो दोस्तों इसके बारे में बात करने से पहले आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिलती रहे। और दोस्तों अभी तक आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो मैं आई बटन में दे दूँगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। बात करें तो हमें कुछ इस तरह का येलो कलर का इन्वॉल्व टाइप का पैकिंग दिया गया है। ऊपर के साइड में बेवकूफ़.com लिखा गया है। अगर प्राइसिंग की बात करें तो ये मुझे पड़ा है 324 रुपीज़ का और आपको बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप इसे COD में नहीं मंगाते हैं, अगर पहले ही आप प्रीपेड कर देते हैं तो ये 24 रुपीज़ आपको नहीं पे करने पड़ेंगे। और अगर आप पेपल से पेमेंट करते हैं तो आपको 100% कैशबैक मिलेगा इसमें। तो दोस्तों चलिए कट करते हैं इसके पैकिंग को और देखते हैं कि कैसा है ये टी शर्ट। तो सिंपली हम यहाँ से इसे कट कर लेते हैं प्लास्टिक को और देखते हैं कि कैसा है इसका पैकिंग अंदर के साइड। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इस प्लास्टिक को यहाँ से हटा दिया और फिर हम ओपन करते हैं इसके ऊपर से। तो आप देख सकते हैं हमें कुछ इस तरह का टी शर्ट अंदर के साइड में देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं ये है हमारा टी शर्ट और इस इन्वलप में और कुछ भी नहीं है। तो हम रखते हैं इसे साइड में और देखते हैं टी शर्ट की क्वालिटी। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का टी शर्ट हमें दिया गया है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा प्रिंट दिया गया है बीच में। ऊपर के साइड देख सकते हैं यहाँ पर बेवकूफ़ की ब्रांडिंग है और साथ में ये साइज है XL। और देख सकते हैं कुछ इस तरह की पैकिंग है। यहाँ पर एक पेपर टाइप का या कूट टाइप का दिया गया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की प्रिंटिंग की गई है। क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है, काफ़ी अच्छी स्टिचिंग है, पूरा कॉटन मटेरियल इसमें दिया गया है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है ये टी शर्ट देखने में। तो दोस्तों आपको अगर ये परचेज़ करना है तो बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से उसे चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ, तब तक देखते रहिए प्रोडक्ट रिव्यू HD चैनल। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।